तो तैयार है आज की मजेदार कहानी सुनने के लिए। इसका नाम है खर्राटे वाला राक्षस और जादुई चप्पल। अच्छा, एक बात बताइए, क्या कभी किसी राक्षस को उड़ती हुई चप्पल से कुंफू की मार खाते हुए देखा है? नहीं ना? तो बस अब दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि कहानी में कुछ ऐसा ही होने वाला है। तो हमारी कहानी की शुरुआत होती है एक बहुत ही अजीब से रहस्य से, और वो रहस्य है गायब होते हुए हलवे का। सोचे, एक ऐसा शहर है जो बच्चों से भरा हुआ है, और वहां हर रात किसी न किसी का बनाया हुआ मीठा मीठा हलवा एकदम रहस्यमयी तरीके से गायब हो जाता था। और हमारी कहानी की एक छोटी सी बच्ची जिसका नाम है नुन्नू, वो इस बात से बहुत ही ज्यादा परेशान थी। ओ, मेरा सूजी का हलवा! वो खर्राटे वाला राक्षस आज फिर से मेरा सारा का सारा हलवा चुरा ले गया। अब मेरे पेट में तो चूहे कुश्ती लड़ गए हैं। लेकिन अब और नहीं, उस राक्षस का सामना करने के लिए एक जबरदस्त टीम तैयार हो रही थी, हमारे हीरोज की टीम। अरे बस रोना बंद कर नुन्नू, आज रात हम उस मॉन्स्टर को ऐसा सबक सिखाएंगे ना कि वो हलवा तो क्या, हलवे का नाम सुन के भी कांपने लगेगा। और मैं उस राक्षस को अपनी बातों की ऐसी जलेबी में उलझा दूंगी कि उसका सिर लट्टू की तरह घूमने लगेगा। तो चलिए मिलते हैं इस सुपर टीम से। सबसे पहले है मायरा, टीम की लीडर जिनके पास है एक दमदार सुपर किक। फिर आती है तितली, जो अपने न रुकने वाले सवालों से किसी का भी सिर घुमा सकती है। और आखिर में है हमारी योद्धा नूनू, जिसके पास है सबसे खतरनाक हथियार, एक जादुई लाल चप्पल। और फिर वो रात आ ही गई। अब वक्त था राक्षस से आमने सामने की टक्कर का। ओ नो दीदी, वो आ रहा है। मुझे हलवे की मीठी मीठी खुशबू तो आ रही है, पर उसके साथ साथ कोई बहुत ही गंदी बदबू भी आ रही है। हा, मैं हूँ खर्राटे राक्षस। आज तो मैं सिर्फ ये सूजी का हलवा नहीं खाऊंगा, बल्कि तुम सबको भी कच्चा चबा जाऊंगा। बस राक्षस के इतना कहते ही शुरू हो गया अल्टीमेट अटैक। नुन्नू, अब तुम्हारी बारी, अपना सीक्रेट वेपन निकालो। मिस्टर मॉन्स्टर, सुनो तो, एक बात बताओ, तुम जो इतना सारा हलवा खाते हो, तुम्हारे दांतों में कीड़े नहीं लगते क्या? कौन है तुम्हारा डेंटिस्ट? और हाँ, ये जो तुम इतने जोर जोर से खर्राटे मारते हो, कभी इसके लिए योगा मतलब अनुलोम विलोम ट्राई किया है क्या? और एक आखिरी सवाल, तुम्हारे कपड़े इतने गंदे क्यों रहते हैं? तुम कभी नहाते वहाते नहीं हो क्या? चुप हो जा! अरे कोई चुप कराओ इसे। ये लड़की कितना बोलती है। उफ, मेरे सिर में जोर का दर्द हो गया। मौका अच्छा है, ये ले मेरी सुपर केक। या और अब बारी है मेरे हाइपर साउंड मैजिक रेड स्लिपर अटैक की। ये लो, टशुम! और इस जोरदार ट्रिपल अटैक के बाद हमारी टीम को मिली एक बहुत ही मीठी सी जीत। मम्मी बचाओ, ये लड़कियां तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। उआ, मुझे घर जाना है। और बस बेचारा राक्षस हलवे का पतीला वहीं पटक कर रोता चिल्लाता हुआ शहर से इतनी तेजी से भागा कि पीछे सिर्फ धूल का एक बादल ही नजर आया। ये राक्षस तो भाग गया। दीदी, अब क्या हम ये सारा बचा हुआ सूजी का हलवा खा सकते हैं? मुझे बहुत बहुत तेज भूख लगी है। तो कहानी तो यहाँ खत्म होती है, पर एक सवाल है, आपका वो कौन सा फेवरेट खाना है जिसे आप किसी भी मॉन्स्टर के साथ कभी भी शेयर नहीं करना चाहेंगे? सोचिएगा जरूर।